بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في الكتاب الحكيم ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وقال الله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت وقال الله تعالى في المقام الآخر قد أفلح من تزكى حضرات یہ قرآن پاک کی تین چار مختلف آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. آج کل ہمارے معاشرے میں اور ہماری آپس کی گفتگو میں اور جہاں بھی کچھ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اکثر ایک گفتگو ہوتی ہے اور یہ بات اکثر کہی جاتی ہے کہ ہمارے ملک کی جو لیڈرشپ ہے جو ہمارے سیاسی لیڈر اور اس کے ساتھ ساتھ مذہبی لیڈر بھی اس میں آتے ہیں ان کی جو ایک بڑی تعداد ہے وہ کرپٹ ہے اور نااہل ہے اور یہ بات ہم اکثر آپس میں ڈسکس کرتے رہتے ہیں اور حقیقت بھی یہی ہے کہ اس وقت جو ہمارے ملک کی ایک بڑی اکثریت لیڈرشپ ہے ان کے دامن پر کرپشن کے داغ ہیں وہ نااہل بھی ہیں اور بددیانت بھی ہیں اور ملک اور قوم کے ساتھ مخلص بھی نہیں ہیں. جب ہم لوگ یہ بات کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی جو مایوسی کے جو اندھیرے ہیں وہ ہم پر غالب آ جاتے ہیں اور پھر ہم لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ اس صورت سے نکلنے کی ہمارے پاس کوئی صورت نہیں، کوئی نجات نہیں، اور ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں اور گہرائیوں میں اور گرتے چلے جاتے ہیں. اس پس منظر میں اگر ہم کتاب اللہ کی طرف رجوع کریں اور اللہ تعالیٰ کی ہدایات کی طرف دیکھیں تو ہمیں ان سے کیا رہنمائی ملتی ہے؟ یہ بات ہم سب کو معلوم ہے کہ جو معاشرے کی بنیاد ہے وہ افراد ہوتے ہیں. مختلف افراد جب ملتے ہیں تو ان سے کوئی جماعت بنتی ہے، کوئی تنظیم بنتی ہے، کوئی کمپنی بنتی ہے، کوئی ٹیم بنتی ہے، کوئی سوسائٹی بنتی ہے، کوئی قوم بنتی ہے، کوئی ملک اور معاشرہ ان سے وجود میں آتا ہے. اور ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے بنیادی طور پر مختلف قسم کی خصوصیات عطا کی فردن فردن. ہر شخص کی جو شکل ہے وہ دوسرے سے مختلف ہے، قد و کاٹھ جو ہے وہ مختلف ہے، جسمانی ساخت مختلف ہے، جسمانی طاقت میں بھی فرق ہے اور دماغی طاقت میں بھی فرق ہے. سوچنے سمجھنے کی اور عمل کرنے کی جو صلاحیتیں ہیں یہ بھی مختلف ہیں. اور دنیا میں جتنے بھی اربوں انسان ہم سے پہلے گزر گئے اور ہم سے بعد گزرتے رہیں گے ان سب میں یہ چیزیں جو ہیں انفرادی طور پر فردن فردن مختلف ہی ہوتی رہیں گی. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو انفرادی طور پر یہ صلاحیتیں عطا کرنے کے بعد ہر انسان کو اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ٹھہرایا، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا نائب کہا ہے، خلیفہ کہا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو
उसकी अपनी ज़ात पर, उसके दिल और दिमाग और उसके जिस्म पर मुकम्मल कंट्रोल अता कर दिया है। और इसी नायब की हैसियत से इंसान जो है अपने अपने अमाल का जवाब दे है, उससे उन सारे कामों का सवाल होना है कि वो जो दुनिया में करता रहा और उस सारी ज़िंदगी में करता रहा। और यही बात अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ अंदाज से बयान की। सूरह नजम की आयात में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह तज़िरु वाज़िरतु विज़्र उख़्रा, कोई शख्स किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। बाप बेटे का बोझ नहीं उठा सकता और बेटी जो है वो माँ का बोझ नहीं उठा सकती। कोई दोस्त और कोई रिश्तेदार और कोई जानने वाला और कोई भी हमदर्द और कोई भी दोस्त और कोई भी दुश्मन किसी दूसरे की जो ज़ाती ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने उसे सौंप दी है उसका बोझ नहीं उठा सकता। वलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सअ। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि इंसान को वही मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है, जिसकी वो सही करता है, जिसकी वो कोशिश करता है, जिसके लिए वो तगोदो करता है, जिसके लिए वो दौड़ धूप करता है, इंसान को वही मिलता है। अच्छाई की कोशिश करेगा तो अच्छाई मिलेगी, नेकी की कोशिश करेगा तो नेकी मिलेगी, बदी की कोशिश करेगा तो बदी मिलेगी और बुराई मिलेगी। ये अल्लाह ताला की सुन्नत नहीं है और ये अल्लाह ताला का कायदा नहीं है कि इंसान नेकी की कोशिश करे और उसे जवाब में बुराई मिले, ये नहीं हो सकता। और एक और जगह कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, कुल्लु नफ्सिम बिमा कसबत रहीना, हर शख्स ने अपने आप को अपने आमाल के बदले रहीना रहन रख दिया। कि जिस तरह हम कर्ज लेते हैं और फिर उसके बदले में कोई चीज़ हम रहन रख देते हैं, गिरवी रख देते हैं, मॉर्टगेज रख देते हैं, इसी तरह हर शख्स को अपने अपने अमाल जो हैं उनका बदला मिलेगा तो वो उस रहन को छुड़ा सकता है। अगर इंसान ने अच्छे अमाल नहीं किए तो कोई और शख्स जो है उस रहन को छुड़ा नहीं सकता और उसे जजा की तरफ लेकर नहीं जा सकता। सूरह बकरा की आखिरी आयात में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, हम किसी भी शख्स पर उसकी कुव्वत से और उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालते। लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, उसने जो अच्छे काम किए उसका अजर भी उसी को मिलेगा और उसने जो बुरे अमाल किए उसका वबाल भी उसी पर आएगा। तो ये बात हमारे सामने बिल्कुल वाज़ह हो जाती है कि हर शख्स अपनी अपनी इनफरादी हैसियत में अल्लाह ताला के हुजूर अपना अपना हिसाब देगा और जो भी नेकी और बदी और बुराई और भलाई वो दुनिया में समेटता रहा उसका वो जवाब देगा और फिर उसके बाद उसको इनफरादी तौर पर या तो उसकी जजा मिलेगी या उसकी सज़ा मिलेगी। यानी जिस तरह हर शख्स की शक्ल और सूरत और सलाहियतें इनफरादी हैं इसी तरह जजा और सज़ा का जो अमल है वो भी इनफरादी है। और सूरह ताहा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वो कुल्लुहुम आती यौमल क़यामति फ़र्दा, और क़यामत के दिन हर शख्स फ़र्दन फ़र्दन अकेला अकेला अल्लाह के हजूर पेश होगा।
उसके साथ कोई उसका लश्कर नहीं होगा, कोई ख़ानदान नहीं होगा, कोई दोस्त, कोई अहबाब, कोई रिश्तेदार नहीं होंगे, कोई सपोर्टर नहीं होंगे, कोई वोटर्स नहीं होंगे, कोई उसकी जमात के, कोई उसकी पार्टी के लोग उसके साथ नहीं होंगे। वो अकेला अकेला फर्दन फर्दन अल्लाह के हजूर पेश होगा। तो जब अल्लाह ताला ने अंबिया अलैहिस्सलाम के ज़रिए और अपनी इल्हामी किताबों के ज़रिए इंसानियत की तरबियत शुरू की, तो अल्लाह ताला का मुखातिब हर शख्स इनफरादी तौर पर रहा है। हकूक़ और फ़राइज़ हर शख्स पर इनफरादी तौर पर आयद किए गए हैं। अगर कोई फ़र्द अपनी ज़ात में नाक़िस रह जाए और वो बुराई पर चलना शुरू हो जाए, तो उसका मुआशरा ख्वाह कितना भी अच्छा हो, वो उसे अच्छे अंजाम की तरफ लेकर नहीं जा सकता। और इसी तरह अगर कोई शख्स अच्छा बनना चाहे, नेक बनना चाहे, तो वो बुरे मुआशरे में रहकर भी अपने अपने अमाल जो हैं उनको ठीक तरह लेकर चल सकता है। और इसीलिए सूरह मायदा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू अलैकुम अनफुसकुम ला यदुर्रुकुम मन दल्ला इज़हतदैतुम। ए ईमान वालो, तुम अपने अपने आप का फिक्र करो, अलैकुम अनफुसकुम, तुम अपनी जान का फिक्र करो, अपने अमाल का फिक्र करो, ला यदुर्रुकुम मन दल्ला इज़हतदैतुम। अगर तुम हदायत पर आ गए तो वो लोग जो गुमराह हो गए हैं उनकी गुमराही तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती। और इनफरादी इस्लाह की और हर शख्स को अपने अपने अमाल का जवाब दे और जिम्मेदार होने की सबसे जो रोशन दलील हमें अल्लाह ताला की किताब की इस एक मुख्तसर सी आयत से मिलती है, जो कि सिर्फ चार अल्फाज पर मुश्तमिल है लेकिन इंतहाई जामिअ आयत है। कद अफलह मन तज़क्का, अल्लाह ताला फरमाते हैं फलाह पा गया, कामयाब हो गया। कद और इसके साथ कद का लफज आता है, और जब किसी चीज के साथ कद का लफज आता है तो इसका मतलब है बिला शुबा, तहकीक, यानी ऐसी चीज कि जिसकी कंफर्मेशन अल्लाह ताला खुद कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं कंफर्म करता हूं, मैं तहकीक के साथ ये बात कहता हूं, कद अफलह मन तज़क्का, के फलाह पा गया, कामयाब हो गया वो शख्स जो अपने आप को बेहतर बनाता रहा, जो अपना तज़किया नफ्स करता रहा। तज़किया नफ्स क्या चीज़ है? अरबी ज़बान में तज़किया का लफ्ज़ दो मानी में इस्तेमाल होता है। एक इसके मानी हैं पाक और साफ करना, किसी भी चीज़ को पाक और साफ करना और उसे बेहतरीन शक्ल की तरफ लेकर जाना, और दूसरे मानी हैं नशो नुमा देना, बढ़ाना। यानी इंसान के अंदर, इंसान की फितरत में अल्लाह ताला ने जो नेकी रखी है, जो अच्छाई रखी है, जो पाकी रखी है और जो सफाई रखी है, उस सफाई को बढ़ाते रहना। कितना बढ़ाना? ये एक मुसलसल अमल है कि जो बंदा मोमिन सारी जिंदगी करता रहता है, क्योंकि हम में से कोई भी शख्स ये दावा नहीं कर सकता कि वो गलतियों से पाक हो चुका है। ये सिफ्त अल्लाह ताला ने सिर्फ अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए मखसूस कर दी, और अंबिया अलैहिस्सलाम से भी गलतियां हुई। तो किसी भी इंसान की जात जो है वो गलतियों से मुबर्रा नहीं है, और
फलाह के रास्ते पर, कामयाबी के रास्ते पर, और इस दुनिया की भी कामयाबी, क्योंकि अल्लाह ताला ने यहाँ पर यह नहीं कहा है कि वो आखरत में कामयाब हो गया। अल्लाह ताला ने कामयाबी की जो इस्तलाह है वो एक जामे मैनों में इस्तेमाल की है, दुनिया की भी कामयाबी और आखरत की भी कामयाबी। और वो शख्स जो अपने आप को बेहतर बनाता रहा वो दुनिया में भी कामयाब हो गया और आखरत में भी कामयाब हो गया।